नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका झरना सफर में, जहां हम आपको भारत के खूबसूरत जलप्रपातों की सैर कराते हैं। आज हम आपको लेकर आए हैं छत्तीसगढ़ के अमृतधारा जलप्रपात, जो अपनी प्राकृतिक सुंदरता और धार्मिक महत्व के लिए जाना जाता है। अमृतधारा जलप्रपात छत्तीसगढ़ के कोरिया जिले में स्थित है और हंसदेव नदी पर बना है। यह झरना करीब 90 फीट की ऊंचाई से गिरता है, जिससे यहाँ का नजारा बेहद रोमांचक और मनमोहक लगता है। मानसून के दौरान यह झरना अपनी पूरी ताकत और खूबसूरती के साथ बहता है, जिससे पर्यटक मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। कहा जाता है कि प्राचीन काल में एक महान संत यहाँ तपस्या कर रहे थे। उनकी भक्ति से प्रसन्न होकर देवताओं ने इस स्थान पर एक जलधारा प्रकट की, जो अमृत के समान शीतल और पवित्र थी। तभी से इसे अमृतधारा नाम दिया गया। झरने के पास स्थित शिव मंदिर की वजह से यह जगह श्रद्धालुओं के लिए भी बहुत खास मानी जाती है। हर साल महाशिवरात्रि के अवसर पर यहाँ भव्य मेला लगता है, जिसमें हजारों श्रद्धालु आते हैं। अगर आप यहाँ आना चाहते हैं तो सबसे नजदीकी रेलवे स्टेशन मनेंद्रगढ़ है, जो करीब 17 किलोमीटर की दूरी पर है। सड़क मार्ग से भी यह जगह अच्छी तरह जुड़ी हुई है और आप बस या टैक्सी से यहाँ आसानी से पहुंच सकते हैं। अमृतधारा जलप्रपात सिर्फ एक पिकनिक स्पॉट नहीं, बल्कि एक रोमांचक अनुभव भी है। यहाँ आप फोटोग्राफी, ट्रैकिंग और प्रकृति के बीच सुकून भरे पल बिता सकते हैं। सबसे अच्छा समय यहाँ आने का अक्टूबर से फरवरी के बीच माना जाता है, जब मौसम सुहावना रहता है। तो दोस्तों, अगर आप प्राकृतिक सुंदरता और आध्यात्मिक शांति दोनों का अनुभव करना चाहते हैं, तो एक बार अमृतधारा जलप्रपात जरूर घूमने जाएं। ये जगह आपको प्रकृति के और करीब ले आएगी। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और हमें कमेंट में बताएं कि अगला वीडियो किस झरने पर बनाना चाहिए। मिलते हैं अगले सफर में, तब तक के लिए धन्यवाद।